हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ईट हेल्दी। मैं हूं आपके साथ अंजलि। जैसे कि गाइस आप लोग सब जानते हैं, सर्दी का मौसम चल रहा है। सर्दी में खांसी, बुखार, जुकाम, गले में खराश होना तो एक आम बात है। यदि आप भी इन समस्याओं से परेशान हैं तो आज मैं आपको एक काढ़ा बनाना सिखाऊंगी जो इन समस्याओं के लिए बहुत असरदार है। इस काढ़े को बनाने के लिए चलिए मेरे साथ किचन में। सबसे पहले आप 2 से 3 छोटे स्टिक्स दालचीनी के लें। उसके बाद 3 इलायची लें, 2 लौंग, 10 से 12 काली मिर्च के दाने, 1 चम्मच अजवाइन, अब हम इन सभी को अच्छे से पीस लेंगे। आप देख सकते हैं अब हमने मसाले अच्छे से पीस लिए हैं। अब आप कोई भी छोटा बर्तन लें और उसमें 3 कप पानी डालें। गैस को ऑन कर दें और पानी को अच्छे से गर्म होने दें। आप देख सकते हैं पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम उसमें पिसे हुए मसाले डाल देंगे। अब उसके बाद 1 चम्मच पिसा हुआ अदरक डालेंगे। आठ से 10 पत्ते तुलसी के डालेंगे। अब चम्मच के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अब आप इसको मीडियम फ्लेम पर बॉईल होने के लिए 10 मिनट तक छोड़ दें। जब पानी कम होकर आधा रह जाए तो गैस को बंद कर दें। अब काढ़े को छान के गिलास में डाल दें। अब आप इसमें 1 या 2 चम्मच शहद डालें। शहद को अच्छे से मिला लें और अब आपका काढ़ा तैयार है। तो गाइस, जैसे कि आज आपने देखा हमने किस तरह से काढ़ा बनाया। ये काढ़ा सर्दी, जुकाम, खांसी के साथ साथ आपके इम्यून सिस्टम को भी अच्छा रखेगा। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. Eat healthy, stay healthy.